काफी लोगों के कान बजते रहते हैं, कान से हमेशा झनझन की आवाज आती रहती है, सीटी की आवाज आती रहती है, और ये समस्या इतनी भयंकर हो जाती है कि नींद भी नहीं आती है लोगों को। फिर कुछ लोगों को कान से कम सुनाई देता है। तो इन समस्याओं के लिए मैं आज आपको योग अभ्यास बता रहा हूं। ये जो योग अभ्यास है ये बहुत ही शक्तिशाली योग अभ्यास है, और कुछ ही दिनों के अभ्यास से आप देखेंगे आप अपनी इन समस्याओं में बहुत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। नमस्ते एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल वीरेंद्र स्ट्रेंथ योगा। माय नेम इज वीरेंद्र कुमार। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो, ज्यादा समय नहीं लेंगे। उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और पास में एक बेल आइकन होता है उसको भी दबा दीजिए, जिससे कि इन फ्यूचर हम कोई भी वीडियो पोस्ट करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो हम बात कर रहे हैं, कान से सीटी बजने की आवाज आ रही है, या झनझन की आवाज आ रही है, या फिर आपको कम सुनाई देता है, उसमें कौन से अभ्यास करें। बड़े सिंपल से अभ्यास है, छोटी सी वीडियो बताऊंगा, रोजाना इनको फॉलो कर लीजिएगा। तो सबसे पहला अभ्यास आप समझिए। सबसे पहले अभ्यास में आपको क्या करना है, अपने इस अंगूठे और उंगली से अपने कान को ऊपर नीचे पकड़ लेना है, इस तरह दोनों साइड। ये देखो इस तरह से, थोड़ा जूम करके दिखाएंगे, इस तरह से पकड़ा और नीचे दबाना है। 1 2, दोनों कानों को इस तरह से ये पकड़ा, नीचे दबाना है। 1 2 3, मिलाना है ऊपर नीचे ऐसे। 4 5 6, ये 10 से 20 टाइम करना है। तो ये तो पहला अभ्यास हो गया आपका। अब उसके बाद दूसरा अभ्यास, दोनों हाथ इस तरह से लीजिए, 3 उंगलियां एक साइड और 1 उंगली एक साइड, इस तरह। अब जो ये 1 उंगली है इसको कान के पीछे लगा देंगे ऐसे, और 3 उंगलियां आगे, इस तरह ऐसे। दोनों साइड में ऐसे करना है, इस तरह से। अब इसको अप डाउन रब करना है, 1 मिनट टाइमर लगा के इस तरह से रब करते रहेंगे 1 मिनट तक। आप देखेंगे ये गर्म हो जाएगा, ब्लड का सर्कुलेशन आपके कान की साइड बढ़ेगा। ये इस तरह से किया, ये हो गए। इसको 1 मिनट किया। उसके बाद तीसरा अभ्यास, ये एज इट इज क्रम वाइज करने हैं जैसा मैं बता रहा हूं, ठीक है, क्योंकि हम अपनी सारी वीडियो क्रम वाइज बताते हैं। तीसरा अभ्यास, अब आपको अपने कानों को नीचे पकड़ के नीचे खींचना है, पीछे खींचना है और ऊपर खींचना है। देखिए मैं दिखा देता हूं एक बार आपको, सीधे बैठ के एकदम इस तरह से नीचे पकड़ा दोनों कानों को, पीछे पकड़ा, ऊपर खींचा, नीचे पीछे ऊपर, नीचे पीछे ऊपर। 30 सेकंड तक ये करना है। तो आपके 3 अभ्यास हो गए। अब उसके बाद चौथा अभ्यास, इसमें क्या करना है, चौथे अभ्यास में आपकी जो तर्जनी उंगली होती है, ये तर्जनी उंगली, पहली उंगली फर्स्ट फिंगर, उसको कान में ले जाना है और इसको इस तरह से ये आगे पीछे कान में ले जाके इस तरह से उंगलियों को घुमाना है। ये ऐसे इस तरह से घुमाते रहेंगे। ये आपको 30 सेकंड करना है, इस तरह। ये किया, इसको करते रहेंगे 30 सेकंड तक। उसके बाद दोनों हाथ नीचे ले जाएंगे। तो ये 4 अभ्यास मैंने बता दिए, और चारों अभ्यास को इसी क्रम से ही आपको करना है, अपनी तरफ से कोई क्रम ऐड नहीं करना है। और ये अभ्यास आपको यदि चक्कर आने की समस्या है, जैसे काफी लोगों को वर्टिगो की समस्या है, कान का जो फ्लूइड है वो डिसबैलेंस हो जाता है, उसमें भी बहुत लाभ देते हैं। और उसके बाद लास्ट 5वां अभ्यास आपको क्या करना है, 10 टाइम दोनों हाथों को इस तरह से रखना है और ये कानों को दबाना है, इस तरह दबाया, 1 सेकंड रोका, छोड़ दिया, अचानक से दबाया, 1 सेकंड रोका, छोड़ दिया, दबाया, 1 सेकंड रोका, छोड़ दिया, इस तरह से। तो ये 5 अभ्यास मैंने आप लोगों को बताए। सबसे पहला अभ्यास है दोनों कानों को पकड़ के दबाना है। दूसरा अभ्यास रब करना है, 3 उंगली आगे 1 उंगली कान के पीछे, इस तरह रब करना है 1 मिनट। तीसरा अभ्यास 30-30 सेकंड दोनों कानों को नीचे पीछे ऊपर, ये 30 सेकंड ये खींचना है। चौथा अभ्यास आपको उंगली कान में लगानी है और इस तरह से 30 सेकंड आगे पीछे इसको मूव करना है। 5वां अभ्यास दोनों हाथों को इस तरह से कान पे लगाना है, छोड़ना है, लगाना है, छोड़ना है, लगाना है, छोड़ना है। ये आपको करना है 10 टाइम्स, ठीक है। तो ये 5 अभ्यास हो गए, और इन 5 अभ्यासों को करने के बाद आपको अपनी दोनों उंगलियों को कान में डालना है, इस तरह से पूरा सांस लेना है, और सांस छोड़ते हुए एक हमिंग साउंड क्रिएट करनी है। हमिंग साउंड कैसे, पूरा सांस लिया, आंखें बंद की, और उंगलियों को चलाते रहना है जब कर रहे हो।
3 बार ये करना है। श्वास लिया छोड़ते हुए, और रिलैक्स। इस तरह से 3 टाइम्स इसको कर लीजिए। तो ये पूरा एक सेट बन गया। इस सेट को आप 3 बार रिपीट कर लीजिए। सुबह और शाम कर सकते हैं, शाम को सोने से पहले, और सुबह सुबह अपना जब भी योग अभ्यास करते हैं उस समय इन अभ्यासों को आप ऐड करिए। तो यदि आपको कम सुनाई देता है कान से, तो आप देखना 15 से 30 दिन के अभ्यास में ही आपकी हियरिंग पावर बढ़ जाएगी, है ना। काफी लोगों के साथ ऐसा हुआ है, जिन लोगों को कम सुनाई देता था, इन अभ्यासों से उनकी हियरिंग पावर बढ़ गई है। और दूसरा, जो कान बजने की आवाज आती है, झनझन की आवाज आती है, सीटी की आवाज आती है, वो आवाज आनी कम हो जाती है। इनफैक्ट अगर लंबे समय तक इसको करते रहे तो वो पूरी तरह से बंद भी हो जाती है। और जो चक्कर आने की समस्या है, जिसमें कान का जो फ्लूइड डिसबैलेंस हो जाता है, उसमें भी ये अभ्यास बहुत लाभ देते हैं। तो इन अभ्यासों को नियमित रूप से करिए। कैसे लगे ये अभ्यास हमें कमेंट करके बताइए। अच्छे लगे हैं तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए, क्योंकि इस समस्या में लोग बहुत परेशान रहते हैं, इधर उधर जाते हैं, कोई लाभ नहीं मिलता है। तो जब आप वीडियो शेयर करेंगे तो जिनको जरूरत है उन लोगों तक वीडियो पहुंच जाएगी, तो इसमें आप लोगों की हेल्प भी कर पाएंगे। एंड दैट गिव्स अस मोटिवेशन एज वेल, कि जो हम काम कर रहे हैं उससे लोगों को लाभ मिल रहा है। किसी टॉपिक पे हमसे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में लिखिए, हम कोशिश करेंगे उन कमेंट को पढ़ के आपके लिए वीडियो बना दें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।